हेलो गाइस, दिस मी फन विद अयान व्लॉग। गाइस बारिश हो रही है तो हमने कहा व्लॉग बना ले। अच्छा सा मौसम है तो आइए आपको पूरा कराते बारिश। और ये देख सकते हैं पानी की बूंदें आपको नहीं मोड़ रहे और ये पूरा यहाँ तक है। आप लोग हमें बारिश हो रही है, ये देखिए, और हवा भी चल रही है गंदी गंदी, कुछ देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे बारिश हो रही है सक्कर में, आपके यहाँ भी हो रही होगी बारिश और हम एंजॉय करें, एंजॉय कर रहे हैं गाइस, हम एंजॉय कर रहे हैं और बारिश हो रही है। बारिश कर रहे हैं अल्लाह ताला, और अल्लाह ताला की रहमत है, अल्लाह ताला बारिश कर रहे हैं अल्लाह ताला, और मैं बहुत खुश हूँ, एंजॉय कर रहा हूँ और एंजॉय करें।